हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक ऑन जनता हेल्थ केयर। आई एम डी के। दोस्तों, आज हम बात करेंगे मॉन्टेयर एलसी टैबलेट के बारे में, जो सिप्ला फार्मा का बेस्ट ब्रांड टैबलेट है, जिसका कंटेंट लिवोसिट्राजिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg एंड मोन्टुला का सोडियम 10 mg है, जो कि यह एक मेडिसिन एंटी एलर्जिक एंड एंटी हिस्टामिन मेडिसिन है। फ्रेंड, आइए जानते हैं इसके यूज के बारे में। यह कहाँ कहाँ इसका प्रयोग होगा। अस्थमा, दामा, एलर्जिक राइनाइटिस, एलर्जी साइनोसाइटिस, एलर्जिक ब्रोंकाइटिस में यह मेडिसिन का यूज होगा। और किसी व्यक्ति को आंखों से बहुत ज़्यादा पानी आ रही हो, आँखों में लालिमा हो गई हो, बहुत ज़्यादा खांसी चल रही हो, छींकें आ रही हो, उस कंडीशन में इस टैबलेट का बहुत तगड़ा वर्क है। आइए जानते हैं इसके डोज के बारे में। मरीज का कंडीशन, मरीज की स्थिति, मरीज का हाइट, वेट, उम्र, लिंग निर्धारित करके ही इस टैबलेट का डोज दिया जाना चाहिए। ऐसे तो इसका कॉमन जो डोज है, आइए जान लेते हैं। रात में खाने के बाद इस टैबलेट को लिया जा सकता है। रात में इसलिए लिया जा सकता है कि इस टैबलेट को खाने के बाद हल्का फुल्का ड्राउजीनेस फील हो सकती है, नींद आने की समस्या हो सकती है। तो फ्रेंड, ये रहा इस मेडिसिन का डोज। आइए जान लेते हैं इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। ऐसे तो इस टैबलेट के खाने के बाद कोई ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन नॉर्मल कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। आइए जान लेते हैं। जी मचलाना, उल्टी, दस्त, भूख में कमी, सर दर्द, नींद में समस्या आ सकती है, माइग्रेन हो सकता है, सांस लेने में कठिनाई हो सकती है, बुखार आ सकता है, किसी व्यक्ति को सर में दर्द हो सकता है। ये रहा इस मेडिसिन का कुछ साइड इफ़ेक्ट। इस टैबलेट का कुछ इंस्ट्रक्शन है, आइए जान लेते हैं। इस टैबलेट को प्रेग्नेंट लेडी को नहीं दिया जाएगा। ब्रेस्ट फीडिंग माँ को भी इस टैबलेट को नहीं दिया जाएगा। किसी व्यक्ति को ब्लड कैंसर हो, उस व्यक्ति को मॉन्टेयर एलसी टैबलेट नहीं दिया जाएगा। गुर्दे की बीमारी में नहीं दिया जाएगा। किसी व्यक्ति को लीवर डिजीज हो, उस व्यक्ति को मॉन्टेयर एलसी टैबलेट नहीं दिया जाएगा। तो फ्रेंड, ये रहा इस मेडिसिन का कुछ इंस्ट्रक्शन। तो फ्रेंड, ऐसे ही नॉलेजेबल क्लियर कट वीडियो देखने के लिए हमारे जनता हेल्थ केयर को तुरंत सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमारी वीडियो कैसी लग रही हैं। थैंक्स।